1960 में भारतीय वन्य प्राणी बोर्ड की तमिलनाडु राज्य के ऊटाकमुंड में बैठक हुई थी। इस बैठक में जो गाइडलाइंस बनाई गई थी, उनके अनुसार राष्ट्रीय पक्षी घोषित किए जाने के लिए उस पक्षी का देश के सभी हिस्सों में मौजूद होना जरूरी है। इसके अलावा आम आदमी इसे पहचान सके। इसके अलावा ये पूरी तरह से भारतीय संस्कृति और परंपरा का हिस्सा होना चाहिए। इसके बाद मोर को 26 जनवरी 1963 को भारत का राष्ट्रीय पक्षी घोषित कर दिया गया, क्योंकि यह शिष्टता और सुंदरता का प्रतीक है। अगर आप भी हमारे राष्ट्रीय पक्षी मोर का सम्मान करते हैं, तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।